Today we are installing conveyor and this is big stand for printer, DIJ printer. This one is conveyor. Unboxing it and doing how to fix it, all the things. This is center joint plate, this is supporting guide plate, and these are legs of conveyor. One is here, another one is here. And this box has all the screws and nut bolts. So, I'm opening it first. Then we can see further process. Pause, cut. Start. See, all the unboxing is done now. Check these two legs. In this, one has all four parts for hole, and here are only three holes for bolt. So that part, three hole part, you have to attach at motor side, and four hole part you have to attach at this another side. For this, we have to open this screw packet. This four block and four pipes are for guide plate, and for conveyor we have to use this size bolt and these visors. Use here. Like this, all that there are three holes and here are four holes. After attaching these two legs, we can continue. Oscar. After attaching these two legs, we have to attach this central part like this way. For this, you have to use these long bolts from bottom to top side. Like this. Use one visor from other side, one from another side, and fix it. Like this, these two holes, and at this side two holes. So after attaching this, we can see further process. After attaching leg, we are standing conveyor, and after that these parts are remaining. For this, we have to attach these two blocks from this side or this side. You can attach any side which is better for you. So after attaching this, we can continue. Oscar. Mundi halodla. Like this way, we have attached one block and this one is another block. Use this Allen key to tight it. This kind of bolt and visor is used. After tightening properly, we have to attach these rods. Use one rod like this in this and just tighten this. एक रॉड आपको इसमें बिठाना है, एक रॉड आपको इस वाले साइड में लगाना है और इसको टाइट करना है. सो ये पूरा टाइट करने के बाद आपको ये दो ब्लॉक लगाने हैं. एक वाला ब्लॉक आपको इसमें लगाना है और एक वाला ब्लॉक आपको इसमें लगाना है.
पे लगाने के बाद ये वाला ब्लॉक इधर से लगेगा इसी में, और एक वाला ब्लॉक इसमें लगेगा। तो ये भी आपको टाइट कर लेना है। बहुत ज़्यादा भी टाइट नहीं करना है आपको, इजीली ऊपर नीचे या आगे पीछे आप कर सकेंगे, इतना टाइट कीजिए। ये सब टाइट होने के बाद आपको ये वाली प्लेट लगानी है। प्लेट इस तरह लगेगी, चेक कीजिए, ये फ्लैट साइड नीचे की तरफ होगी, ये दो होल वाले इस वाले रॉड के सामने। ये लॉक करने के बाद ये आपका गाइड रेडी है, इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। गाइड का यूज़ ये होता है कि इसको टच करके आपका जो भी प्रोडक्ट है आप प्रिंटिंग के लिए छोड़ सकते हैं। जैसे ये मुझे बॉक्स प्रिंट करना है बॉक्स पे, तो इसको टच करके मैं यहाँ से छोड़ूंगा या इधर से आगे जाएगा तो वो प्रॉपर एक ही डायरेक्शन में हर बार जाएगा, इधर इधर वोवेल नहीं होगा। सपोर्ट लेके, इसका सपोर्ट लेके आप ऐसे डाल सकते हो या ऐसे भी डाल सकते हो, इसका सपोर्ट लेके वो आगे जाएगा। इसके लिए ये रॉड दिया, इसे आप आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं, इसे आप आगे भी ले सकते हैं। आगे लेने के बाद इसीलिए इसके दोनों नट थोड़े से लूज रखिए तो वो आसानी से आगे या पीछे जा सकता है। आगे पीछे लेकर के भी आप इसे इसका यूज़ करके आगे पीछे आपके बाउचेस या बॉक्सेस जो भी है छोड़ सकते हैं। इसका मेन यूज़ इसी के लिए है। गाइड प्लेट होता है ये, जो आपके प्रोडक्ट को गाइड करता है आगे फ्लो करने के लिए। आफ्टर अटैचिंग वायर, सी दिस लाइट इज़ फॉर इंडिकेशन, इफ दिस लाइट इज नॉट टर्निंग ऑन चेक दिस कनेक्शन, all wires are connected properly, just press these all wires inside, if not you are converting any kind of light here, after that just attach these wires and check connections, you will get this notification light. After that this one is switch which gives forward and reverse both directions, for if you are facing upside it moves like चला। आफ्टर अटैचिंग दिस, इफ योर इंडिकेशन लाइट इज नॉट वर्किंग देन चेक दिस कनेक्शंस, ऑल वायर्स आर इंसर्टेड प्रॉपरली। ये जो भी वायर्स है आपको अंदर दबाने हैं प्रॉपरली, अगर ये इंडिकेशन लाइट आपका ऑन नहीं हो रहा है तो। इसके बाद आपको ये स्विच ऑन ऑफ करना है। नीचे करते हो तो आप ये टूवर्ड्स राइट की तरफ जाएगा, राइट के डायरेक्शन में, ऊपर आप करते हो तो लेफ्ट की तरफ जाएगा। इस तरह ये ऑपरेट होता है। अभी देखिए मोटर ऑन है लेकिन बीच बीच में बेल्ट आपका स्टॉप हो रहा है, ये स्टक हो रहा है, ये लूज़ है बेल्ट, देखिए इतना लूज़ है, ये लूज़ है, इसके वजह से ये अटक अटक कर चल रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इधर वाले साइड पे आना है, यहाँ पर ये दो बोल्ट दिए हुए हैं, ये दो बोल्ट्स है, ये आपके कन्वेयर का टेंशन बढ़ाने के लिए है। तो आपको बस इसे टाइट करना है। यहाँ पे आप अंदर देख सकते हैं कि वो आगे आ रहा है बेल्ट, तो ये लूज जो है बेल्ट उसको टाइट करने के लिए ये इन दोनों बोल्ट को आपको टाइट करना है। जितना पॉसिबल है हार्ड होने तक आप टाइट कीजिए इसे, और दोनों साइड में इक्वल रखिए। तो ये टाइट करने के बाद देखिए इसके अंदर का गैप अभी कम हुआ है, और थोड़ा टाइट कर लेता हूँ इसे। जितना ये प्रॉपर टाइट रहेगा
उतना प्रॉपर आपका कन्वेयर बेल्ट भी मूवमेंट में रहेगा। टाइट करने के बाद फिर से ऑन करके देखते हैं। देखिए जैसे ही मैंने ऑन किया ये स्मूथली अभी रन करने लगा है, अटकता नहीं है या फिर बीच बीच में स्टॉप होके चलता है, ऐसा भी नहीं है, स्मूथली चल रहा है। जितना आप इसे टाइट रखोगे उतना वो आवाज़ भी कम करेगा और स्मूथली ऑपरेट करेगा। थैंक यू। चलो आफ्टर इंस्टॉलिंग ऑफ कन्वेयर, दिस वन इज क्लिक स्टैंड फॉर TIJ प्रिंटर। यू कैन यूज दिस फॉर हैंडहेल्ड प्रिंटर एंड ऑल्सो फॉर ऑनलाइन प्रिंटर्स ऑल्सो। These are three legs for support. This one is printer mounting block and this pipe is attachment. After that, you have to remove this bottom part for attaching these plates. These are leg plates which will support this stand to make it keep it vertical. For that, these three plates are fitted here in all three screws. You have to open these screws by using Allen key, same Allen key which comes with conveyor 5 number. Is used here. I'm showing you one leg how to attach it. One is like this. Now another one is fitted here. मध्येच वैताग आला आहे जवळी म्हणलास का?
स्टैंड आपका ऐसे रेडी होगा। इसके बाद आपको इसमें प्रिंटर लगाना है। अगर आपका ऑनलाइन TSM मॉडल है तो ये वाला ब्लॉक निकल जाएगा, इसी पे डायरेक्ट आपका प्रिंटिंग हेड और इसी पे आपका स्क्रीन आ जाएगा। तो ये स्टैंड ऐसे माउंटिंग होता है और ऐसे इसका यूज़ होता है। इसमें आपका प्रिंटर लगेगा, इसमें एक और स्प्रिंग का वाला रॉड आएगा, स्प्रिंग वाला रॉड जो आपको सेंसर के सपोर्ट को सेंसर को सपोर्ट करेगा जो TIJ मशीन के साथ साथ में आता है। ओके, थैंक यू।